خواتین و حضرات خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو پاکستان کے پہلے لائیو موبائل گیم شو میں جس کا نام ہے ٹریویزیا اور جس کا کہنا ہے جیتو نئے انداز سے. تو سنائیے طبیعت کیسی ہے, حال احوال کیسا ہے, موڈ مزاج کیسا. ارے میں تو بھول گیا, السلام علیکم, کیسے آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بخیر اگلے چشمے مارو شن دلے ماشاد اینڈ یس اے ویری سویٹ گڈ ٹائم لیڈیز اینڈ جینٹلمین. دس از 11 آلموسٹ 11:02 آن دا ڈائل اور آپ لوگ ٹریویزیا دیکھ رہے ہیں روزانہ رات 10 بجے اور 11 بجے. یس آف کورس, کیونکہ ابھی رمضان کا مہینہ ہے تو اس وجہ سے ہم رمضان میں جو ہمارے شو کی ٹائمنگز ہیں وہ 11 بجے ہیں. انفیکٹ ہم نے ایک نیا پول بھی سیٹ کیا ہے ہمارے آفیشیل فین پیج پہ جو کہ ٹریویزیا کے نام سے فیس بک پر موجود ہے, جسٹ گو دیئر. وہاں پر ہم نے دو ٹائمنگز شیئر کیا ہے, ایک ہے 8 PM اور دوسرا ہے 11 PM. بہت سارے لوگوں نے ابھی تک 11 بجے کے ٹائم کو ہی جو ہے وہ اپروپریٹ سمجھا ہے اور اسی کو مناسب رکھا ہے اور اسی پر زیادہ ووٹ کیا ہے. لیکن ابھی بھی جو ہے وہ جو ووٹنگ کا سلسلہ جاری ہے اور یہ تقریباً آنے والے 6 دن تک یہ پول چیک رہے گا اور ول فائنڈ آؤٹ کہ 8 بجے کا ٹائم ول بی مور اوکے فور یو گائز یا 11 بجے ہی ہم اس کو آگے ریٹین کرتے ہیں. ویل آپ کے کوشچنز بتاتے چلیں کہ آنے والے جو ویک کے ہمارے شوز ہوں گے ہم بہت ریپڈلی انہیں ختم کرنے کی کوشش کریں گے, کیونکہ بہت سارے لوگ جب تراویح سے ختم اس کو کر کے آتے ہیں, ٹھیک ہے, تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم جلدی جلدی کھیلنا چاہتے ہیں اور دس اینڈ دیٹ بلا بلا بلا, ٹھیک ہے. سو ہم ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم یہ پلان کر رہے ہیں کہ کمنگ منڈے سے آن ورڈ جتنے بھی پروگرامس ہوں گے وہ بہت جلد ہوں گے. یعنی یہ سمجھ لیجیے کہ ہو سکتا ہے کہ پہلا سوال 10:03 or 10:04 پر آپ کی اسکرین پر موجود ہو, اس لیے آپ لوگوں نے ہمیں پورے 10 بجے جوائن کر لینا ہے. اگر کوشش کریں 2 منٹ پہلے جوائن کر لیں, دیٹ ول بی مور اوکے, ٹھیک ہے. دس از ریلی فائن, دس از ریلی کول. تو پروگرام کا آغاز کرتے ہیں اور آپ کو بتاتے چلیں کہ آج ہے یس ہمارا 300 سپر ٹریزن, ٹھیک ہے. سو آج ہمارا بہت ہی زبردست قسم کا شو ہے جو کہ 300 سپر ٹریزن. اور آف کورس آپ جانتے ہیں کہ ہمارے اس پروگرام کا کیا طریقہ کار ہے, اس میں ہم تقریباً جتنے بھی ہمارے ساتھ لوگ موجود ہوتے ہیں پوری دنیا سے ان سے ہم سوالات پوچھتے ہیں. جب تک ہمارے پاس 300 or less than 300 لوگ نہیں رہ جاتے تب تک ہم آپ سے سوالات کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں, اور جیسے ہی ہمیں 300 or less than 300 لوگ آنسر کرتے ہیں تو پروگرام وہیں وائنڈ اپ ہو جاتا ہے. اور آج کے شو کی پرائز منی بھی انفیکٹ آپ کو بتانی ہے, سو ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ آج کے شو کی پرائز منی جو ہے وہ کیا ہے. سو پلیز انجینئر جی ذرا بتائیے آج کے شو کی پرائز منی کیا ہے. ₹20,000 کا کیش پرائز آج آپ کا منتظر ہے اینڈ ول فائنڈ آؤٹ کہ کون آف کورس آج کا کیش پرائز جیتتا ہے اور اپنے نام کرتا ہے, ٹھیک ہے. سو تھینک یو ویری مچ, بہت بہت شکریہ تمام دوستوں کا, آپ ہمارے ساتھ رہیے اور یوں ہی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے اپنا ٹائم. تھینک یو ویری مچ. کچھ برتھ ڈے ہمارے پاس موجود ہیں, لیٹس فائنڈ آؤٹ کہ برتھ ڈے ہمارے پاس کون کون سی ہے. وی ہیو عثمان ندیم فرام ڈسکا اور آپ آج کے برتھ ڈے بوائے ہیں. سو مینی مینی ہیپی ریٹرنز آف دی ڈے. کاش کے میں آپ کو یہاں بلا کر اپنے ساتھ کھڑے کر کے آپ کو برتھ ڈے وش کرتا, آپ کو کیک کھلاتا, ٹھیک ہے, آپ کو ایک بوکے گفٹ کرتا, لیکن میری جان کہتے ہیں کہ سوچ لو اور اس کو انجوائے کر لو, اخذ کر لیجئے, ٹھیک ہے, امیجن کر لیجئے کہ وی آر اسٹینڈنگ ود ایچ ادر اور میں آپ کو بوکے پریزنٹ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. سو دس از سو فائن, سو دس از کول, فینٹاسٹک. لیڈیز اینڈ جینٹلمین, گرلز اینڈ بوائز, آئیے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں. آپ کو بتاتے چلیں کہ میں آپ سے پوچھوں گا یس سوالات پر سوالات اس وقت تک جب تک کہ آپ ہمیں 300 or less than 300 winners نہیں دے دے, ٹھیک ہے. ہمارے ساتھ تقریباً 17,000 سے زائد لوگ موجود پوری دنیا سے, آپ کا بہت شکریہ. یس رمضان المبارک کا بڑا خوبصورت مہینہ ہے. ہاں آج جیسے کہ ایک بہت بڑا سانحہ ہوا لاہور میں دادا دربار پہ جو خودکش حملہ ہے اور اس کے ساتھ ایک اور دھماکہ بھی سننے میں آیا ہے, اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہم تو آف کورس کیا ہر دنیا کا جو بھی انسان ہے وہ ایسے واقعے کی مذمت کرتا ہے, اس پہ کوئی بات نہیں کی جا سکتی. نہ جانے کون لوگ ہیں جو شاید انسانیت کے احساس سے بالکل پرے ہیں. ویل مزید ڈیبیٹ شاید میں کر نہیں پاؤں گا کیونکہ بات بہت دور تک نکل جائے گی اور ماحول تھوڑا سا اور طرح کا ہے. بہرحال آپ سب کے لیے بہت دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. خیریت سے جائیے, خیریت سے آئیے, کوشش کیجئے جہاں پر زیادہ رش ہے وہاں پر نہ جائیں, یہ آپ کی زندگی کے لیے بہت ہی ضروری ہے, ٹھیک ہے. سو فی الحال پروگرام کا آغاز کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ آج کا پہلا سوال آپ کی اسکرین پر کیا آتا ہے. ہوا میں نمی کس چیز پر منحصر ہوتی ہے, درجہ حرارت پر, امی کے مزاج پر یا دوستوں کے انتظار پر؟ سو مائی ڈیئر فیلوز وی آر بیک, بہت شکریہ, تھینک یو. دس از 300 سپر ٹریزن, ٹھیک ہے.
और आपको बताते चलें कि यस कोर्स हमारे जितने भी फ्राइडेज हैं गोना बी इस्लामिक थीम शोज, ठीक है, और बाकी अगर इन तमाम दिनों में जो कि रमजान के दिन हैं इनमें अगर कोई भी खास दिन आता है तब भी हमारा शो जो है वो उस दिन की खासियत पर बेस्ड होगा, ठीक है। बाकी हमारे तमाम तर शोज जो है वो रूटीन शोज ही होंगे, ठीक है। सो बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने पहला सवाल खेल लिया है और अम्मी के मिजाज पर और दोस्तों के इंतजार पर क्या अभी चौबीस इज द राइट आंसर। लेट्स फाइंड आउट सवाल नंबर एक का राइट आंसर। तकरीबन 17,500 लोगों में से कितने लोगों ने सही पंच किया। द राइट ऑप्शन इज हवा में नमी, ऑफकोर्स दर्जा हरारत पर मुनसर होती है। 16,378 लोगों ने इसे आंसर पंच किया। अम्मी के मिजाज पर यस 162 लोगों ने पंच किया। दोस्तों के इंतजार पर किया ऑलमोस्ट 70 लोगों ने, ठीक है। अच्छा जी, दोस्तों का इंतजार भी कहते हैं ना कि इंतजार बहुत मजे की चीज है, ठीक है, और इंतजार का फल कहते हैं जैसे सब्र का फल वैसे इंतजार का फल भी बड़ा मीठा होता है, ठीक है, पर जरा जो है वो इंतजार कहीं ना कहीं बंदे को शुगर ही ना करा दे, इतना मीठा भी ना हो जाए, ठीक है। सवाल नंबर दो की जानी पड़ते हैं। लेट्स फाइंड आउट क्वेश्चन नंबर टू, आपके स्क्रीन पर क्या आता है। इनमें से कौन नैब के मौजूदा चेयरमैन हैं, जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल या इमरान खान। ऑल राइट, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया। बाजी तुसी ग्रेट हो, रसगुल्ले दी मिठी मिठी प्लेट हो, एनर्जी ड्रिंक दा ग्रेट हो, क्योंकि तुसी ट्रिविजिया दे फैन टेड हो। दिस इज ट्रिविजिया मैन, ठीक है, दिस इज ट्रिविजिया एक्चुअली। तो थोड़ा आपको पता है थोड़ा प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा सा चेंज आ रहा है, तो आप भी अपने माइंड में थोड़ा इसको चेंज करें। दिस इज ट्रिविजिया, पाकिस्तान का फर्स्ट लाइव मोबाइल ऐप गेम शो, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी। सो नैब के मौजूदा चेयरमैन, वैसे भी आजकल थोड़ी खबरें हम जो है वो टेलीविजन पर देखते हैं, ठीक है, और अखबारों में भी पढ़ते हैं, प्रिंट मीडिया पे, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आए दिन नैब के जो है वो खबरें चल रही होती हैं। तो मौजूदा चेयरमैन का नाम भी ऑफ कोर्स आप लोग बखूबी जानते होंगे, आई नो कि आप लोग बहुत सुपर माइंड लोग हैं। लेट्स फाइंड आउट सवाल नंबर दो का राइट आंसर, कितने लोगों ने सही चुना। राइट ऑप्शन इज द सेकंड ऑप्शन, यस यू आर राइट, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल यस नैब के मौजूदा चेयरमैन हैं। 13,989 लोगों ने इसे पहुंची और तकरीबन कोई 3,000 से ज्यादा लोगों ने बाकी ऑप्शन सेलेक्ट किया है ऑलमोस्ट, यानी अगर 17,000 से 18,000 लोग हमारे साथ मौजूद है तो पहला आंसर तकरीबन 16,000 से ज्यादा लोगों ने लॉक किया, बहुत अच्छी बात है। दिस इज फाइन, जबरदस्त खेल रहे हैं। सवाल नंबर तीन देखते हैं आप स्क्रीन पर क्या आता है। मशहूर खिलाड़ी रोनाल्डिनो किस खेल से मंसूब है, फुटबॉल, हॉकी या क्रिकेट। So, man, this is nice, huh? Woo! ठीक है, तो इससे आपको आइडिया हो गया होगा कि कौन से प्लेयर की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। बहुत जो डॉजेस होते हैं ना, दैट्स द ओनली गेम जिसपे सबसे ज्यादा डॉज किए जाते हैं, लेकिन बहुत मजा आता है, ठीक है ना। हॉकी भी गेम्स में से एक ऐसी गेम है जिसमें बहुत ज्यादा आप अगले प्लेयर को डॉज कराते हुए, ठीक है, आगे निकलते हैं गोल के लिए, और ठीक उसी तरीके से रोनाल्डिनो भी जिस गेम से मुंसलिक हैं, जिस गेम के वो प्लेयर हैं, वो गेम भी ऐसा है जो कि वर्ल्ड वाइड दुनिया का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला गेम है, ठीक है। और ऑफ कोर्स उस गेम की क्या बात है भाई, उसमें तो आप फिटनेस बड़ी कमाल की होती है बंदे की, और बाकी चीजें बड़ी साइड पे। सवाल नंबर तीन का राइट आंसर, लेट्स फाइंड आउट कितने लोगों ने बिल्कुल सही चुना। यस ऑफ कोर्स, फुटबॉल के खिलाड़ी हैं रोनाल्डिनो। 14,002 लोगों ने आंसर पंच किया, तकरीबन कोई 700 लोगों ने बाकी ऑप्शंस को सिलेक्ट किया है। हॉकी और क्रिकेट में ऑफकोर्स रोनाल्डिनो नहीं है। हाँ, ये वो लोग हैं जो अम्मियाँ अपनी गोद में छोटे छोटे बच्चों को लेके बैठी हुई हैं, और अब्बा जी जो है वो भी साथ में छोटे छोटे बच्चों के साथ बैठ के खेल रहे हैं, ठीक है ना, और बच्चे समटाइम कहते हैं पापा ये बोले ठीक है, तो उस वक्त जो है वो ऐसा भी हो सकता है। समटाइम जो है वो आपने राइट आंसर को सिलेक्ट करना होता है, लेकिन हाथ लग जाता है गलत ऑप्शन पे माय डियर, तो वो भी एक अफसोस का जो है वो काम होता है, लेकिन खैर इट्स ओके, नो प्रॉब्लम, लाइफ लाइन आपके पास अब बहुत सारी हैं, सो उनको इस्तेमाल कीजिए और आगे बढ़िए। सवाल नंबर चार देखते हैं आप स्क्रीन पर क्या आता है। इनमें से किन मजामीन में नुमाया खिदमात पर नोबल इनाम दिया जाता है, फिजिक्स, केमिस्ट्री या दोनों। हाँ, ओके, सो वी आर बैक, क्वेश्चन नंबर चार भी फाइनली आप लोगों ने खेल लिया है, और इस सवाल से रिलेटेड पहले भी शायद हम कुछ थोड़ा मिलता जुलता सवाल पूछ चुके हैं कि किस सब्जेक्ट को जनाब नोबेल प्राइज मिलता है, ठीक है। सो आई होप कि ये सवाल भी उन सवालों में से एक सवाल है जो कि आप पहले खेल चुके हैं या उस जैसा खेल चुके हैं, तो आप लोगों के लिए इस सवाल को भी जज करना, गेस करना और फौरन से आंसर पंच करना आई होप कि मुश्किल नहीं होगा।
वैसे भी यू नो आई नो के कहीं ना कहीं सवाल मिक्स मैच हो रहे होते हैं और आप लोग इतने दिमागी तौर पर तेज हो चुके हैं, बादाम शदाम आप लोग खाते हैं, चार मगज आप लोग खाते हैं, ठीक है ना। तो आजकल वैसे भी तो रमजान का महीना है, तो भाई शरबत बादाम, शरबत बजूरी, ठीक है, और दूध सोडा और इस तरह की जितनी हैवी चीजें आप लोग खा रहे हो भाई, दिमाग तो बहुत तेज होगा। तो सवाल नंबर चार का राइट आंसर लेट्स फाइंड आउट क्या है। राइट ऑप्शन इज द थर्ड ऑप्शन। यस, इन दोनों मजामीन को यस नोबेल प्राइज दिया जाता है। यस, 11,201 लोगों ने इसे आंसर पंच किया और तकरीबन कोई 2500 से ज्यादा लोगों ने, ऑलमोस्ट 3000 लोगों ने बाकी ऑप्शन को सिलेक्ट किया है। वेरी वेल, वेरी नाइस। सवाल नंबर पांच तक हम पहुंच चुके हुए हैं और अभी तक हमारा जो रेशियो है वो तकरीबन 14,000-13,000 के करीब है जो कि सही आंसर पंच करें या गलत आंसर पंच करें। वेल, क्वेश्चन नंबर पांच, लेट्स फाइंड आउट आपकी स्क्रीन पर ट्रिविया टीम ने कौन सा रखा है। इनमें से कौन सा इदारा अक्वामे मुतहदा से मुंसलिक नहीं, इट्स आसियान, ILO या WHO। तो मुंसलिक नहीं पर जोर दिया गया है, ठीक है। तो यही है तरीकाकार हमारी अब जो है वो गेम डालने का कि सवाल को थोड़ा है नहीं है, था नहीं था, हुआ नहीं हुआ, ठीक है। तो इस तरह से सवाल को थोड़ा सा डिफरेंट करने की कोशिश करते हैं और कहीं ना कहीं थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। समटाइम हम जब सवाल फ्लो में पढ़ रहे होते हैं तो उसमें शायद हमें लगता है कि आगे वैसे ही लिखा होगा जैसे हम पढ़ रहे होते हैं, लेकिन आगे से थोड़ा सा उसको कर्व दे दिया जाता है, थोड़ा टर्न दे दिया जाता है और वो ऐसा शार्प टर्न होता है कि वो आपको जो है ना जिसको कहते हैं पौंके मारते आप लोगों की कलवाई लग जाती है और आप लोगों से आंसर गलत हो जाता है, ठीक है। ये तरीका है गेम डालने का, ठीक है। तो लेट्स फाइंड आउट सवाल नंबर पांच का राइट आंसर, कितने लोगों ने सही चुना। ऑफ कोर्स यस, आसियान इज द राइट आंसर, 7,606 लोगों ने इस आंसर पंच किया और तकरीबन कोई 4,000 लोगों ने बाकी ऑप्शन को सिलेक्ट किया है। यस, ASEAN स्टैंड्स फॉर द एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस, अक्वामे मुत्तहिदा से मुंसलिक इदारा है, जबरदस्त जी। और ILO स्टैंड फॉर इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, आपको पता है, और WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। तो ये तीनों एब्रिविएशन आपके सामने हमने क्लियर कर दी। So, अब नेक्स्ट कभी भी कोई आपसे पूछे तो आसियान, ASEAN इज द राइट ऑप्शन। सवाल नंबर छह, लेट्स फाइंड आउट क्या है आपकी स्क्रीन पे। मशहूर द ग्रेट विक्टोरिया डेजर्ट किस मुल्क में वाके है, कनाडा, इंग्लैंड या ऑस्ट्रेलिया। अरे भाई क्या डेजर्ट की बात करते हो, आप इधर जाओ ना, इधर हमारे भावलपुर वाली साइड पे भाई डेजर्ट मजे के, बहुत ज्यादा वीडियो शूट म्यूजिक सॉन्ग जो होते हैं उनके वीडियोस बड़े शूट होते हैं वहां पे, बहुत सारे ड्रामे वहां पर शूट होते हैं, ठीक है। और वैसे भी रैली आपको पता है कि वर्ल्ड वाइड फेमस रैली वहां होती है, जैसे भावलपुर वाली साइड पे, चोलिस्तान वाली साइड पे, ठीक है। तो बहुत अच्छे डेजर्ट है यहाँ के भी, और भी बड़े जबरदस्त क्योंकि डेजर्ट जिनका हमें पता ही नहीं है, जो रेगिस्तान है और दूर दूर तक रेत है, रेत वाले इलाके हैं, रेत के पहाड़ है। लेकिन खैर क्योंकि हम भाई जिस शहर में होते हैं वहीं से बाहर नहीं निकलते, बढ़िया 2 किलो और चले गए, कराची चले गए, इस्लामाबाद चले गए, ठीक है ना, मुल्तान चले गए, पिंडी चले गए, ठीक है, और बहुत ज्यादा छलांग मारी तो जनाब मरी चले गए, ठीक है। इससे आगे हमारी जिंदगी में कोई शहर ही नहीं है। अरे मेरी जान, पाकिस्तान में इतना खूबसूरत खूबसूरत इलाका है, इतने खूबसूरत शहर है, इतनी खूबसूरत जगह है कि हम उनको एक्सप्लोर करना शुरू करें तो शायद हमारी जिंदगी गुजर जाए और हम उनको एक्सप्लोर करना जो है वो शायद कहीं ना कहीं कुछ बहुत सारी चीजें रह जाए, ठीक है। सो जरूरी नहीं कि बाहर के मुल्क में इंटरनेशनल लेवल पे आप जाए तो वहीं के बीचेस और डेजर्ट बड़े खूबसूरत और जबरदस्त हैं, पाकिस्तान में भी बड़ा हुसन है माशाल्लाह से। लेट्स फाइंड आउट सवाल नंबर 6 का राइट आंसर, कितने लोगों ने सही चुना। द राइट ऑप्शन इज द थर्ड ऑप्शन मैन, इंग्लैंड इज द राइट आंसर और 5,311 लोगों ने, इट्स ऑस्ट्रेलिया एक्चुअली इज द राइट आंसर, 5,311 लोगों ने इस आंसर पंचायत में, इतने लोगों ने बाकी ऑप्शन सेलेक्ट किया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू, ठीक है। एक्साइटमेंट में ऑस्ट्रेलिया पढ़ना चाहिए, इंग्लैंड पढ़ देता है, खैर इट्स ओके, ऑस्ट्रेलिया इज द राइट आंसर, वेरी गुड। सवाल नंबर 7, लेट्स फाइंड आउट आपकी स्क्रीन पर क्या आता है। ओलंपिक्स टॉर्च रैली का आगाज किस साल हुआ, स्पेनिश गेम्स 1924 और एम्स्टरडम गेम्स 1928 या बर्लिन गेम्स 1936। वाओ, बड़ा फिट सीन होता है ना जब ओलंपिक्स की गेम्स का आगाज होता है तो आगे का आदमी टॉर्च पकड़ के भागता है, ठीक है ना, वो तकता ही नहीं है, ठीक है। तो वो उसकी बिगिनिंग इस तरह से होती है। तो कब हुआ और किस मुल्क से हुआ, बड़ा अच्छा ऑप्शंस में बहुत अच्छे तरीके से इसको क्लियर करने की कोशिश की गई है, वेरी नाइस। अब ऑफकोर्स सवाल थोड़ा सा लेंथी हो गया, लेकिन ये है कि जो प्रॉपर आंसर है
वो एटलीस्ट लोगों तक पहुंचेगा, एक तो साल भी कंफर्म हो जाएगा और फिर किस किस कंट्री से वो हुआ उसका आगाज वो भी आपको क्लियर हो जाएगा। वेरी गुड जी, अच्छा सवाल है। वैसे भी ओलंपिक गेम्स अब शुरू हो रही है और शुरू होने वाली है तो ठीक है, तो अच्छा है। ओलंपिक गेम्स अक्सर हमारे ओलंपिक गेम्स से रिलेटेड क्वेश्चन आते रहते हैं, तो ये भी एक अच्छा सवाल है। सवाल नंबर 7 के राइट आंसर की जानी बढ़ते हैं और लेट फाइंड आउट कितने लोगों ने सही आंसर चुना। द राइट ऑप्शन इज द थर्ड ऑप्शन, बर्लिन गेम्स 1936 में इसका आगाज हुआ जी और 2540 लोगों ने आंसर पंच किया और तकरीबन कोई 3300 प्लस लोगों ने बाकी ऑप्शन को सिलेक्ट किया। अभी अच्छा चल रहा है, निजाम अभी अच्छा है। तो सवाल नंबर 8 देखते हैं आपकी स्क्रीन पर क्या आता है। अभी हमारा भटके रह देने वाला सवाल नहीं है, सवाल नंबर 8 आ गया आपकी स्क्रीन पर, लेट फाइंड आउट क्या है। अक्वामे मुतहदा की कुल कितनी सरकारी जुबानें हैं, 2, 4 या 6? All right, so we are back finally. मुझे लग रहा है कि सवाल नंबर 8 हम खेल रहे हैं कि सवाल नंबर 9 और 10 के करीब जाकर टाइम टाइम फिश हो जाएगी सबकी, ठीक है, और सब लोग जो है वो फ्रेक और करी हो जाएंगे, ठीक है, सो जाएंगे ठीक है, क्योंकि मुझे लग रहा है कि सवाल नंबर 8 इस सवाल पे हम कुछ सवालों को जो लेफ्ट राइट कर देंगे और सवाल नंबर 9 या बड़ी हद हो गई, बड़ी छलांग मारी आप लोगों ने, सवाल नंबर 10 तक आप लोग चले जाएंगे, ये मुझे फील आ रही है। सो लेट फाइंड आउट, ये जो मेरी फील है क्या ये सही है या नहीं। सवाल नंबर 8 का राइट आंसर देखते हैं कितने लोगों ने सही चुना, कौन बनेंगे सवाल नंबर 9 की जानिब और वो अपनी जीत के बहुत करीब होंगे। देखते हैं सवाल नंबर 8 का राइट आंसर। OMG, यस ऑप्शन 3 इज द राइट आंसर। इक्वामे मुतहदा की कुल 6 जुबानें मेरी जान एंड 550 लोगों ने इसका आंसर पंच किया, तकरीबन कोई 2500 लोगों ने बाकी ऑप्शन को सेलेक्ट किया। ये था हमारा आज का सबसे पहला नॉकआउट क्वेश्चन। जी पति सा मेरा बड़ा मजेदार, ठीक है, लो जी बट के रख दिया हमने, भाई साहब ने एक ही झटके में 2500 लोगों की गर्दने उड़ा दी हैं, ठीक है। तो जी 6 जुबानें अक्वामे मुतहदा की, बताते चलेंगे आपको कौन सी है। रशिया, यस रशियन है, स्पेनिश है, फ्रेंच है, चाइनीज, इंग्लिश एंड अरेबिक, ये 6 जुबानें हैं जो कि ऑफिशियल जुबानें हैं, ध्यान में रखिएगा। सवाल नंबर 9 देखते हैं आपकी स्क्रीन पर क्या था। इनमें से कौन सा मुल्क रकबे के एतबार से सबसे बड़ा है, रशिया, कनाडा या चाइना। सो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, अपना अपना ख्याल रखिएगा जी, सब प्रोग्राम खत्म हो गया। ओके जी, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, प्रोग्राम खत्म हो गया जी, ये आ गई है मुझे वाइब आ गई है, मुक्कलात ने मुझे बता दिया है, और वैसे भी हमारे जो वकील साहब हैं इनका मुंह बड़ा जवाब, चिट्टे जवाब जैसा मुंह है, ठीक है, तो इन्होंने भी जवाब दे दिया, कह रहे हैं कि बस आखिरी सवाल हो गया, वर्ड के रख दिया हमने, आखिरी सवाल हो गया हमारा, ठीक है, अपना ख्याल रखिए बहुत बहुत, दैट वाज रियली गुड शो, बड़ा मजा आप लोगों से खेल के, आप लोगों से कल मुलाकात होगी सरप्राइज बॉक्स के साथ रात 11 बजे, और आपको बताते चले कि यस कमिंग मंडे से हम बहुत जल्दी, यानी आज के प्रोग्राम भी हमने बहुत जल्दी माइंड अप किया, ठीक है, और इसी तरह से हम कमिंग मंडे भी हो सकता है कि सवाल नंबर फर्स्ट पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर हम भेज दें आईबी को 3-4 मिनट पे, बहुत जल्दी, तो आप लोगों ने बस जल्दी जल्दी हमें ज्वाइन करना, ठीक है। तो सवाल नंबर 9 का राइट आंसर अभी फिलहाल देखते हैं कि क्या है, कितने लोगों ने आज की गेम अपने नाम किया। द राइट ऑप्शन, OMG, द फर्स्ट ऑप्शन द राइट आंसर। इनमें से यस रकबे के एतबार से सबसे बड़ा मुल्क है वो रशिया, 509 लोगों ने पंच किया। अरे यार, अरे मुझे तो सरप्राइज कर दिया, मेरी जान के टूटे, मुझे था आखिरी सवाल हो जाएगा, लेट्स फाइंड आउट, ये आखिरी सवाल है हमारा, सवाल नंबर 10 इज आवर लास्ट क्वेश्चन, लेट्स फाइंड आउट क्या है। इनमें से कौन सी जुबान इक्वामे मुतहदा की सरकारी जुबान नहीं है, अरबी जुबान, पंजाबी जुबान या अंग्रेजी जुबान। ओके, अभी 2 सवाल से पहले मैंने आपको बताया कि अक्वामे मुतहदा की कौन कौन सी सरकारी जुबानें हैं, 6 जुबानें मैंने आपको बताई, और आई नो कि आप लोगों ने सही आंसर पंच किया होगा, और अगर आपने मेरी बात को ध्यान से नहीं सुना तो मेरी जान, आपने आज का गेम शो खो दिया। 3 ऑप्शन बहुत आसान है और मुझे लग रहा है कि सवाल नंबर 11 आ जाना है, मैंने वाइब आ रही मुझे लग रहा है कि सवाल नंबर 10 भी क्वाइट इजी क्वेश्चन,
और क्योंकि पिछले सवाल से रिलेट कर रहा था इस वजह से शायद ये सवाल भी बहुत आसान होगा और आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर पूछ किया होगा और 300 सुपर ट्रिविजन अभी तक हमें नहीं मिले होंगे। तो सवाल नंबर 10 का राइट आंसर लेट्स फाइंड आउट क्या है। ऑफ कोर्स जी पंजाबी जुबान इज द राइट आंसर। देखो भाई मैं तो पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन नहीं 516 लोगों ने इसका आंसर फंस किया। क्या कमाल है जी। अच्छा है। यार मैं एकदम बहुत करीब आ गया था, मुझे लगा सवाल नंबर 7 से हम लोगों ने बढ़ दिया है अभी साहब, लेकिन यार बात आगे बढ़ गई है ना। चलो सवाल नंबर 11 देखते हैं कि आपके नसीब में कौन सा रखा है ट्रिविजा टीम में। न्यूयॉर्क के मशहूर ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल रेलवे स्टेशन के कितने प्लेटफॉर्म हैं? 33, 44 और 55। नहीं यार नहीं, मैं नहीं मानता ये नहीं हो रहा। ये हमारा आज का वर्ड के रह देने वाला सवाल नहीं है। ये मैंने आपको क्या दिया कि ये नहीं होगा, क्योंकि ये सवाल जो है ना पहले भी हम पूछ चुके हैं। मुझे लग रहा है, मुझे पता नहीं क्यों लग रहा है ये हमारा पहले भी हम कुछ सवाल पूछ चुके, कुछ ऐसा मिलता जुलता सवाल हमने पहले पूछा हुआ है। ठीक है तो तुम जितनी मर्जी आ रही है चला लो, मुझे नहीं, मुझे पता है सवाल नंबर 12 भी आएगा। फिलहाल सवाल नंबर 11 का राइट आंसर लेट्स फाइंड आउट क्या है। द राइट ऑप्शन इज द सेकंड ऑप्शन। यस न्यूयॉर्क के मशहूर ग्रैंड सेंट्रल टर्मिनल के कुल 44 यस रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म्स हैं। 206 लोगों ने इसे पास किया और बने आज के पास है 97 रुपीज ईच सबके अकाउंट में ट्रांसफर। बाजी तुझे ग्रेट हो तोहफा कबूल करो। ठीक है सर जी कुछ नाम शामिल करें। बोबा, ए बोबा कौन है यार? ये तुमने मेरा चेहरा किया ना जो भी है। ठीक है नबील भाई दादा जी एंड इसके अलावा हम हैं फवासी ज़ारा हैं एंड जासिब जासिब भी जीत गया उमर है जी एंड अली जतोई हैं मोहम्मद फरहान हैं तौसीफ उस्मान हैं एंड अरसल हैं आदिल उस्मान खान हैं अरसलान हैं अनस हैं एंड वी हैव फहद विद अस आशिक आशिक नकवी हाँ इस आशिर नकवी ओके सॉरी एंड अजमीर खान है एंड मुस्तफा बतू हैं एंड कुनिया तो है ही नहीं अजना फरहान असद है समीना वहीद अरे गुड टू सी यू असगर है हसीफ है इमरान है ईमान है ईमान महमूद है चुनली है एंड मानिया है समीर रजा है हम्माद शेख है और मैनी मोर पीपल है। वेरी गुड जी दैट वॉज रियली अ गुड शो। अच्छा खेला आप लोगों ने, मुझे तो था कि 7-8 पे आप डिग जाएंगे लेकिन आप लोगों ने बहुत अच्छा खेला। मुबारक हो जी जीतने वालों को बहुत बहुत और जो हार गए मेरी जान नो वरीज गिरते हैं शायद सवार मैदाने जंग में। ठीक है सो कल का हलवे का हमारा टाइम आ गया जी। तो हमारे कल का हलवा है यस लिटरेरी अवार्ड्स। ठीक है सो हमारा कल का हलवा है लिटरेरी अवार्ड्स। सो पढ़ लीजिएगा थोड़ा इसको इसकी डिटेल्स को कौन कौन किस किसने हासिल किया कब कब किया। ठीक है तो कौन कौन था इसको मेरा ख्याल ठीक है। इंशाल्लाह कल आपसे मुलाकात होगी रात 11 बजे विद सरप्राइज बॉक्स। तब तक अपने मेजबान रवाना बॉबी को मोहब्बतों में और चाहतों में याद रखिएगा और दुआ मांगिएगा। लव यू टेक केयर बाय बाय।